Okay, so today you have to make this web page. So multi-level list is there, a nested list. Okay. आप चलो इधर ये वाले सिस्टम पे. करो स्टार्ट. So you can do the formatting accordingly. Okay, tell me which are the tags that will be helpful in forming this web page. Name the tags. Firstly, for heading, you will apply H1. For color, you will give the font tag. Underline U tag. Okay, to make it separate. Otherwise, if heading laga rahe ho, automatically it will go to the next line. But in order to give there, I think there is a space, na? So for giving space, you will be giving VR tag. Next, for next, the tags will be this one. H2 or H3, you can take. You can change the font style. Font face will be changed. Then, so this will be a paragraph. Located in the beautiful backwaters of Kerala, so this will be in the paragraph P. What will be the alignment of P here? Default. Yes, that is the default alignment. Uske baad you have to create a ordered list. You will start with the ordered list first, and under the ordered list, unordered list, the type is equal to. Okay, then for second ally, at last mein aap fir se koi na koi heading tag lagaoge, and image should be on the right align, so align equal to right, and there is a border also, so you will give the border attribute inside the image tag. Okay, so start forming this line. Located in the beautiful backwaters of Kerala, we offer you various facilities for your perfect holidays. कोई भी लगा लो आप, मोनोटाइप कोर्सी वाले लो, डिफरेंट हेडिंग्स के लिए डिफरेंट ले लो. हाँ जी, सिस्टम किस किस का वर्क नहीं कर रहा प्रॉपरली बता दिया. हाँ जी, ध्रुव लिस्ट की कोडिंग. ध्रुव गुप्ता लिस्ट की कोडिंग. लिस्ट की कोडिंग आती है? Yes, what about last two girls? Coding of nested list ho jayegi. Kiske baad? Facilities. For your perfect holiday. हाँ जी, स्टार्ट द कोडिंग. आप भी अपना चेक करवा लो दो इंडिविजुअली. शुड आई स्टार्ट डूइंग द कोडिंग? क्रिश,
वो ब्लर हो जाएगा। आपको मैं यहाँ लिखूं लिस्ट का नहीं पता चल रहा आपको? नंबर वन में रूम्स, आप चले जाते हो बार बार, क्यों? वो हो तो गया, चल तो रहे बैठने का, तुम पूरा फिर जो आती हो गया। किसके बाद? सूट्स, SUITES। देन बिजनेस कॉन्फ्रेंसेस, क्लास टेन फोल्डर, हाँ जी, दैट इज इन पीटर। कीप द टाइटल फर्स्ट, नाउ द फॉन्ट कलर यू कैन गिव, सो आई एम यूजिंग द सेम इफेक्ट्स फॉर द फॉर्मेटिंग एंड इट्स इन द सेंटर, वेलकम होटल एंड फॉन्ट कलर इज ब्लू हियर। इसको नीचे कर दो, फॉन्ट कलर ब्लू, साइज मैंने 7 रखे है, यू कैन टेक योर ओन साइज। देन फेस एज वेल एज हियर वी हैव टू अप्लाई द यू टैग फॉर गिविंग द अंडरलाइन इफेक्ट। द क्लोजिंग ऑफ टैग्स शुड बी प्रॉपर, ओके? जो भी ऑर्डर में आप टैग ओपन करोगे द टैग्स शुड बी क्लोज इन द रिवर्स ऑर्डर। परफेक्ट प्लेस, नाउ आफ्टर दैट देयर इज अ लिस्ट, ग्रुप ऑफ लिस्ट समझ लो आप अच्छे से। लास्ट गर्ल्स ऑल्सो, हाँ जी, स्पेशल पैकेजेस ऑन सेल, ओके? नाउ हियर इट विल बी अ पी टैग, आई एम नॉट गोइंग टू सेट द अलाइनमेंट बिकॉज द डिफॉल्ट अलाइनमेंट इज लेफ्ट ओनली एंड इट इज ऑन द लेफ्ट साइड। पुट द कंटेंट in P tag, we offer you various facilities for your perfect holidays.
here, close the p-tag. Now you can see एक लिस्ट के अंदर दूसरी लिस्ट है. When one list is having another list, that list is called nested list. And nested list is not a type of list. Type of list में तीन ही लिस्ट आएंगी, that is ordered, unordered and definition. Okay, मान्यता? The three types of list are ordered, unordered and definition list. आप ये तीनों लिस्ट को कंबाइन करके you can form a nested list when one list is having another list inside it. So you can see एक हमारी ऊपर बनी हुई ordered list. Ordered list के अंदर ही एक unordered list आ रही है. So this is a nested list. जब different kind की list एक एक बाहर वाली outer list के अंदर आती है, so that is a nested list. Okay. So start with it's the ordered list. So OL tag. Now the ordered list has having the attribute type and star. टाइप के अंदर हमारे पास फाइव तरह की वैल्यूज आती हैं, कैपिटल ए, स्मॉल ए, कैपिटल रोमन, स्मॉल रोमन एंड योर अरेबिक नंबर वन एंड वन इज द डिफॉल्ट वैल्यू. अब इस लिस्ट में देखो 1, 2, 3 दिया हुआ, तो ये तो डिफॉल्ट वैल्यू हो गई. सो आई नीड नॉट टू अप्लाई ओएल टाइप इक्वल टू 1, मुझे टाइप नहीं लगाना पड़ेगा. व्हाई? क्योंकि ये डिफॉल्ट वैल्यू है, राइट? स्पेशल पैकेजेस ऑन सेल. तो ओएल, अब ओएल की फर्स्ट लिस्ट आइटम कौन सी है? फर्स्ट लिस्ट आइटम इज रूम्स. ठीक है, ये हमारी ऑर्डर लिस्ट की फर्स्ट एलआई बनी. एलआई स्टैंड्स फॉर लिस्ट आइटम. लिस्ट आइटम. तो आपने यहाँ पे एलआई स्टार्ट करी. अब एलआई के अंदर आपको अलग से एक न्यू लिस्ट दिखाई दे रही है, सो दैट इज द अनऑर्डर्ड लिस्ट. अनऑर्डर्ड लिस्ट के अंदर सिर्फ टाइप ही एट्रीब्यूट होता है. टाइप की थ्री वैल्यूज आर देयर, डिस्क, स्क्वायर एंड सर्कल. राइट डाउन, थ्री वैल्यूज आर डिस्क, स्क्वायर एंड सर्कल. डिस्क, स्क्वायर एंड सर्कल. द डिफॉल्ट वैल्यू इज डिस्क. द डिफॉल्ट वैल्यू इज डिस्क. And when you have to type a different value other than the disk, that means you have to specify the type attribute here. आपको type attribute देना पड़ेगा. So UL type equal to, अब क्या लगाना है हमने? Sphere. Okay. One. OL की default value है 1, 2, 3. अगर 1, 2, 3 के अलावा कुछ भी आ रहा है तो हमें वहां पे type attribute देना पड़ेगा. सिमिलरली यूएल में डॉट इज द डिफॉल्ट वैल्यू. अगर आपके पास स्क्वायर या सर्कल शो हो रहा है तो हमें वहां पे भी टाइप एट्रीब्यूट लगाना पड़ेगा, राइट? अब नेक्स्ट हमारे पास यूएल टाइप इक्वल टू स्क्वायर आ गया. अब इसकी फर्दर डिफरेंट एलआईज बनेगी, क्योंकि जो यूएल अनऑर्डर्ड लिस्ट है उसके अंदर आपकी एक फर्दर एक लिस्ट बन रही है, दैट इज एंड द सेकेंड लिस्ट आइटम इज टू. क्लियर? दिस थिंग क्लियर? अब ये आपकी इतनी लिस्ट कंप्लीट हो गई. अब उसके बाद आपकी ऑर्डर लिस्ट अभी कंटिन्यू, ऑर्डर लिस्ट अभी आपकी बन रही है, राइट? तो उसके लिए हमें फिर से क्या लगाना है? एल आई, दैट इज द लिस्ट आइटम. द कंटेंट इज बिजनेस conferences, and under the business conferences again अब ध्यान से देखो, it's a UL or OL? Order list. So for that we have to start OL. अब इसकी टाइप देखो 1, 2, 3 नहीं आ रही है, रोमन नंबर्स आ रही है, तो हमें लगाना पड़ेगा टाइप एट्रीब्यूट स्मॉल आई, स्मॉल रोमन, and under this again a separate li will be there. Boardrooms and then team length. Any problem at the back?
what you are discussing. Just let me see what two people are doing. नॉर्मल टेक्स्ट क्लियर है यहाँ तक ग्रुप आपको. सो यहाँ पे हमने अभी टीम लंच तक कर लिया राइट. सो वी हैव टू क्लोज दी ओएल टैग नाउ क्योंकि ये हमारी नेस्टेड वाली ओएल थी. तो यहाँ पे हम इसको क्लोज कर रहे हैं. अब स्टार्ट हम एक्चुअली कहाँ से हुए थे, फ्रॉम दिस ओएल. ओएल के अंदर हम ओएल जो बाहर वाला है आप उसको तब तक नहीं बंद करोगे जब तक आपकी अंदर वाली लिस्ट कम्प्लीट नहीं हो जाती. तो ये आपने स्टार्ट किया, अंदर आपने उसके यूएल बनाया, उसके अंदर आपने फिर से ओएल बनाई, बट दी मेन नाउ वी हैव टू क्लोज दी. ओके सो लेट मी रेज दिस टेबल. यहां तक एनी डाउट क्लियर है. अब आप देखो यहाँ पे एक इमेज भी दी हुई थी. इमेज इज गिवन, ये इमेज आपने लिस्ट के पहले लगा, पहले इमेज आ रही है, इमेज को हमने राइट अलाइन कर दिया है तो लेफ्ट से हमारी स्पेस खाली हो गई. ऑन द लेफ्ट साइड यू विल एडजस्ट द लिस्ट. ओके सो फॉर इमेज द टैग इज आईएमजी एसआरसी, देयर यू हैव टू प्रोवाइड अ सोर्स, द लोकेशन ऑफ द इमेज. तो ओपन द इमेज इन ब्राउजर यूजिंग राइट क्लिक. And copy the URL. ठीक है, no need to find out by right clicking and properties. Simply यहाँ से full fledged आपको pass मिल जाएगा, just copy down. Okay, so here paste the URL as it is. Now the border is there surrounding the image. बॉर्डर आ रहा है इमेज के सराउंडिंग राइट. तो यहाँ पे हम लगाएंगे बॉर्डर, गिव द थिकनेस ऑफ द बॉर्डर, नाउ हाइट एंड विड्थ. हाइट एंड विड्थ सेट कर लो. ओके देन द मेन थिंग इज वी हैव टू अलाइन इट टुवर्ड्स द राइट साइड. अलाइन इक्वल टू राइट. क्लियर है. इसके बाद हमारी लिस्ट स्टार्ट हो रही थी. लास्ट में देयर इज वन अगेन हेडिंग. फॉर दैट यू कैन आइदर टेक पी टैग और यू कैन टेक अ हेडिंग टैग. क्योंकि हमें एक लाइन सेंटर भी करना है तो आप चाहे इसको पी में डाल दो चाहे एच में डाल दो. तो इफ आई एम टेकिंग ऑन एच टू, एच टू अलाइन इक्वल टू सेंटर. And then put the content. Hanji girls, any doubt? Ho gayi aapki coding? Implemented the web page on the system? Ban gaya system pe output aa gaya? Lagao fatafat, I'm just coming. Image nahi hai to paint mein kuch bhi draw karke lagao. Be quick, I'm coming to check the web page. क्लियर है, बनाओ अभी कंप्लीट करो अपना वेब पेज.
शांतनु के लास्ट पीछे सिस्टम एम्प्टी पड़ा है। जिनका हो गया बच्चे इसी को ही और अमेंडमेंट करो अभी। गिव अदर फॉर्मेटिंग्स नो नीड टू लाफ अमृत इट्स नॉट अ जोक। आपको हो गया बच्चे इधर ग्रुप आप उधर चले जाओ इसको कोडिंग देख आ जाओ इधर फर्स्ट इसको अपने वाले को बंद कर देना। करो इम्प्लीमेंट और फॉर्मेटिंग दो फॉन्ट वगैरह चेंज करो कलर्स चेंज करो लिस्ट के अंदर। हो गया आपका अर्शप्रीत अर्शदीप क्लियर है कोडिंग इमेज की लिस्ट की। नाउ एनी डाउट टू एनीवन इन द टॉपिक लिस्ट क्योंकि मेरी तरफ से अब लिस्ट ओवर अगर फिर भी कोई डाउट है लेट मी नो। हाँ जी इधर लिस्ट नेस्टेड लिस्ट बनानी आती है डेफिनेशन लिस्ट आती है श्योर आपको क्लियर हो गया कंसेप्ट इधर बच्चे। हरजोबन हरजोबन टेस्ट वॉज नॉट गुड वाय इतने गलत और क्लास में जब आपसे डाउट पूछते तो आप हमेशा कहते हो नो डाउट। हाँ अब क्वेश्चंस के आंसर क्लियर हो गए हैं जो गलत है आपके क्वेश्चन टेस्ट में।